आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं, अगर आपके वन प्लस फ़ोन में कॉल आने पर रिंगटोन नहीं बज रहा है, रिंगटोन का साउंड नहीं आ रहा है, तो ये प्रॉब्लम कैसे ठीक करें। तो इसके लिए वन प्लस फ़ोन में सेटिंग्स ओपन करिए। फ़ोन की सेटिंग में आएंगे तो नीचे आइए, नीचे ये साउंड एंड वाइब्रेशन आएगा, इस पर क्लिक करिए। यहाँ पे ये DND आएगा, डू नॉट डिस्टर्ब, इस पर क्लिक करिए। ये DND ऑन है तो इसे बंद करिए। ये बंद होने के बाद बैक आइए, नीचे आइए, साउंड मोड पे क्लिक करिए। अब ये साइलेंट मोड वाइब्रेट सेलेक्ट है तो ये रिंगिंग पे क्लिक करिए, रिंगिंग सेलेक्ट करिए। अब नीचे आइए और नीचे आएंगे तो ये रिंगटोन आएगा, रिंगटोन पे क्लिक करिए। अब इनमें से अगर आपका कोई रिंगटोन सेट नहीं है तो यहाँ पे कोई रिंगटोन सेट करिए। तो इनमें से जो रिंगटोन सेट करेंगे उस रिंगटोन पे क्लिक करिए। हमने जैसे कि इस रिंगटोन पे क्लिक किया तो अब ये सेट हो गया है। अब इनमें से जो रिंगटोन सेट करेंगे उस रिंगटोन पे क्लिक करिए। हमने जैसे कि ये रियलमी ट्यून पे क्लिक किया तो ये रिंगटोन सेट हो गया है। सेम ऊपर ये सिम 2 पे क्लिक करिए। अगर कोई रिंगटोन सेट नहीं है तो रिंगटोन सेट करिए और अब बैक आइए। तो अब ये सेटिंग्स अप्लाई होने के बाद बैक आइए, सेटिंग में नीचे ऐप्स पे क्लिक करिए, ऐप मैनेजमेंट पे क्लिक करिए। फ़ोन के सारे ऐप आएंगे तो नीचे आइए, नीचे अगर आएगा डायलर या फिर आपके मोबाइल का फ़ोन ऐप, तो अब ये फ़ोन ऐप आएगा, फ़ोन पे क्लिक करिए, फोर्स स्टॉप करिए, इस पर क्लिक करिए। नीचे स्टोरेज पे क्लिक करिए, क्लियर कैशे करिए, क्लियर डेटा करिए, डिलीट या फिर ओके करिए। अब बैक आइए, मैनेज नोटिफिकेशन पे क्लिक करिए। रिंगटोन वाइब्रेट आपके फ़ोन में बंद है तो ये दोनों ऑन करिए। ये दोनों ऑन करने के बाद अब चेक करिए वन प्लस फ़ोन में रिंगटोन का साउंड आ रहा है। तो अगर ये वीडियो पसंद आई तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें।